وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الصابرين صدق الله العظيم رب العالمين بمنه بيسر سما مدده بليت من مدده كابيل ملا مدده انتظار کرم تست من عینی را اے خدا جو خدا بین و خدا دا مددی بگیر دا بے بلا خدا دا تشکی زئی فانوش اتنا را تو پشتی مخد کے خالقی مان حبون مددنیا مویندتی مویندتی پشتی مددنیا مویندتی پشتی مدد دنیا معینتی زبیل احترام علماء اکرام آسمی محفل پردہ نشین ماں و بہن السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ اپنی اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت انی سے بے کساں چارساں سے درد مندہ ہم غریبوں کے غم گسار ہم فقیروں کی سرور شہریار ارم تاجدار حرم نو بہار شفاعت شب اسرا کے دولہا نوش بزم جنت دانائے سبل مولائے کل ختم الرسل خسرو خوبا سیاح لامکاں وجہ کل فقاں درد اللہ مقنون سرد اللہ مقزون عالم ما کانا وما یکون آب و گل انبیاء جان و دل اصفیاء مطلع ہر سعادت مقطع ہر سیادت حضور احمد مجتبی محمد مصطفیٰ ارواحنا فدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بچپنہ میں جس طریقے سے میں بڑا ہوا بن رشتہ مل کر بابا سے بلند پڑھیں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وسلم آج 28ویں شب ہے ماہ صفر المظفر کی اور ایک روایت کے مطابق یہ شب سید الصابرین امام المتقین شیخ خالی زلال مصطفیٰ جان رحمت ستے اکبر امیر المومنین شہزادہ علی مرتضیٰ برادر شہید کربلا سیدنا امام حسن پاک علیٰ جدی و علیہ السلام کی شہادت کی شب ہے. یہ بڑی مبارک رات ہے اور آج کی اس مبارک شب میں ہم سب سنی دعوت اسلامی کے عالمی سالانہ سنی اجتماع وادی نور آزاد میدان کے دعوتی اس پروگرام میں حاضر ہیں. اسی مناسبت سے میں نے چاہا کہ جو امام حسین کے مرشد ہوں, جو امام حسین کے بھی امام ہوں, ان کی بارگاہ بے کسپناہ میں ہم آج کچھ خراج عقیدت پیش کر کے ان کے در کی خیرات حاصل کرتے ہیں. یاد رکھیں کہ انسان جتنے بلند مرتبے کا ہوتا ہے اس میں جذبہ صبر اور حلم بھی اتنا زیادہ ہوتا ہے.
نمازی بننا آسان ہے، روزے دار بننا آسان ہے، حاجی بننا آسان ہے، غازی بننا آسان ہے، حلیم اور صابر بننا یہ بڑا مشکل کام ہے۔ بہت سارے لوگ نماز کے لیے ہمت جٹا لیتے ہیں، بہت سارے لوگ حج کے لیے بھی طاقت لگا دیتے ہیں، بہت سارے لوگ ایک اعتبار سے سخاوت کا اظہار بھی کرتے ہیں، لیکن جب صبر کی بات آتی ہے تو بڑے بڑوں کا پیتا پانی ہونے لگتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک کو خصوصی طور پر صبر کا جذبہ عطا فرمایا تھا، اور ان میں بھی خاص امام حسن پاک رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کو اللہ رب العزت نے جو صبر کیا کا عظیم جوہر عطا کیا تھا، اس کی مثال دور دور تک نظر نہیں آتی۔ امام حسن پاک، سیدنا امام حسن، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے بڑے سمجھدار ہیں، ان کا کردار کیا ہے؟ آج اگر کوئی چھوٹے سے چھوٹے آدمی پر کوئی بندہ چھوٹا سا کیچڑ اچھالتا ہے تو وہ بہت جلدی سے بے قابو ہو کر جوابی کاروائی کرتا ہے، اپنی ذات کے لیے انتقامی کاروائی کا جذبہ لوگوں میں پیدا ہو جاتا ہے۔ لیکن امام حسن پاک کی زندگی کو دیکھیں، حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم نے ان کو اپنے علم کا حصہ، اپنے صبر کا حصہ عطا فرمایا تھا، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کا نام حسن رکھا تھا۔ ایک مرتبہ مولا حسن پاک صاحب رضوۃ الشہداء لکھتے ہیں، ایک مرتبہ مولا حسن پاک مدینہ منورہ میں اپنے نانا جان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امامہ پہن کر اور اپنے بابا علی مرتضیٰ کے ذوالفقار لے کر اور اپنے چچا جعفر طیار کی ڈھال لے کر بہت اہتمام کے ساتھ آپ مدینہ طیبہ کی گلیوں میں نکلے، اور اس وقت آپ کے ساتھ 500 لوگ تھے جو آپ کے آگے پیچھے چل رہے تھے۔ اب آپ اندازہ کریں کہ وہ اتنے خوبصورت تھے امام حسن کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شبیہ تھے، سر سے لے کر سینے تک وہ مشابہ تھے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ جب خود اتنے خوبصورت ہوں کہ تصویر مصطفیٰ ہوں، ہم شبیہ پیغمبر ہوں، تو کتنے خوبصورت ہوں گے اس کا اندازہ تو آپ لگا سکتے ہیں۔ لیکن جب اس حسن پر رسول اللہ کا امامہ اور پھر جعفر طیار کی ڈھال اور ذوالفقار حیدری ان کے ہاتھ میں ہوگی تو ان کی شان و شوکت اور سکرت کا عالم کیا ہوگا، اور مدینہ منورہ کے جو جانصاف تھے ان میں سے 500 لوگ آگے پیچھے چل رہے تھے۔ سامنے سے ایک شخص آیا اور آنے کے بعد اس نے امام حسن پاک کو دیکھ کر کے پوچھا کہ تم کون ہے؟ وہ پہچانتا تھا، وہ جانتا تھا، لیکن امام پاک کی تصدیق کرنے کے لیے، امام پاک کا مذاق اڑانے کے لیے، امام پاک کی بے ادبی کی نیت سے اس نے کہا تو کون ہے؟ اللہ اکبر، امام پاک نے بڑی سادگی سے کہا کہ میں حسن ابن علی ہوں، علی کا بیٹا حسن ہوں۔ اس نے کہا اچھا، وہی علی جو دنیا میں بڑے فتنے پیدا کرتا تھا؟ معاذ اللہ، جب اتنا سنا تو پیچھے کے جو 500 لوگ تھے انہوں نے تلواریں نکالی تاکہ اس بے ادبی پر اس کو مزہ چکھائیں، لیکن امام حسن پاک نے ارشاد فرمایا لوگوں اپنی تلواریں اندر کر لو، یہ بات مجھ سے کرتا ہے، تم ناراض کیوں ہوتے ہو؟ یہ گفتگو مجھ سے کرتا ہے، تمہاری ناراضگی کی وجہ کیا ہے؟ جب یہ بات مجھ سے کر رہا ہے تو میں جواب دوں گا اس کو۔ اللہ اکبر، آپ اندازہ کریں میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں، آج ہماری اپنے پڑوسی سے اچھی نہیں جمتی، آج ہمارے بھائیوں سے گھروں کے اندر ہماری اچھی نہیں جمتی، ہمارے بیوی بچوں سے ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہیں۔ یاد رکھیں اللہ اکبر، ہم نے ظاہری چیزیں جو لوگوں کو نظر آنے والی ہیں وہ تو سب اپنے اندر پیدا کر لی ہیں، لیکن اصل جو دین ہے جسے حلم کہتے ہیں، صبر کہتے ہیں، ذات کے لیے انتقام نہ لینے کا جذبہ، اللہ اکبر، اگر دیکھیں گے آپ تو آپ کس طریقے سے دیکھ کر کے کچھ سیکھ سکتے ہیں۔ امام حسن پاک فرماتے ہیں اے شخص، میرے
दुनिया से चले जाने वाले वालिद की तू बुराई क्यों कर रहा है? मेरा हुस्ने जन कहता है कि तू मेरे बाप की मुखालफत नहीं कर सकता। शायद ऐसा हुआ होगा तेरे साथ कि तूने किसी से कर्ज लिया है और कर्ज वाले ने आज तेरे घर पर आकर के खूब चिल्लाड़ पुकार की है और वो उसको तू जवाब न दे सका। तो जिससे तूने कर्ज लिया है, जिसका तू मकरूज है और उसने तुझे आकर के डांट पीट की है, तो उसका गुस्सा जो है शायद तू मेरे बाबा मौला अली पर उतारना चाह रहा है। अगर ऐसी कोई बात है तो मुझे बता ताकि मैं तेरा कर्जा चुका सकूं। अल्लाहु अकबर। उसने कहा ऐसी बात नहीं है। तो इरशाद फरमाया फिर हो सकता है कि शायद ऐसा हो कि अल्लाहु अकबर तुझे तेरी बीवी से कोई तेरा झगड़ा हो गया हो और तेरी बीवी ने तुझे गालियां दी हो और तू अपनी बीवी से मुकाबले में नाकाम रहा हो और तू वो गुस्सा मेरे बाबा अली पे उतारना चाहता है, तो चल मैं चलकर तेरे घर तेरी बीवी से तेरी सुलह करा देता हूं। उसने कहा ये भी नहीं है। तो मेरे इमाम ने इरशाद फरमाया अगर ये बात भी नहीं है तो हो सकता है कि शायद तुझे भूख लगी हो और तुझे कहीं खाना ना मिला हो और भूखे पेट की वजह से तुझे जब कहीं खाना नहीं मिला तो भूख का गुस्सा तू मेरे बाबा अली पे उतारना चाहता हो। इमाम हसन पाक ने फरमाया अगर भूख की वजह से तू मेरे बाप को गालियां दे रहा है तो चल मैं अपने दस्तरखान पर तुझे खाना खिला दूं ताकि तेरी भूख मिट जाए और तू मेरे बाबा की बुराई ना करे। अल्लाह हू अकबर। उस शख्स ने जब ये बात सुनी तो कदमों पे गिर गया और कदम पकड़ कर कहता है अगर इब्ने रसूल कहलाने के कोई हकदार है तो सही माना में वो आप लोग हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह या रसूल अल्लाह अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों इमाम हसन के पास इतना हिल्म था। यही वजह तो है कि इमाम हसन पाक को कई मरतबा जहर देने की नापाक कोशिश की गई। मदीने तैयबा के अंदर इमाम हसन पाक को दो मरतबा जहर दिया गया। एक मरतबा शहद में जहर दिया गया और एक मरतबा खजूर में जहर दिया गया। लेकिन दोनों मरतबा वो जहर के असरात नाकाम हो गए। आपने नाना जान की बारगाह में जाकर दुआ की और उसका असर खत्म हो गया। लेकिन दोनों मरतबा दो मरतबा जहर के बाद आपने हजरत सैयदना इमाम हुसैन से मशवरा किया एक काम करते हैं कि यहाँ की हवा मदीने तैयबा की हवा बड़ी अजीम है, इसमें शिफा है, लेकिन यहाँ दो मरतबा मुझे जहर दे दिया गया। चंद दिन के लिए मैं काम करता हूँ कि यहाँ से निकलकर मुल्क शाम की तरफ गिर्दो नवाह के अंदर जो है मैं जा करके कुछ अपने मानने वालों के घर अपना वक्त गुजारना चाहता हूँ। तो आप जो है अल्लाहु अकबर मूसल की सरजमीन पर हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला के साथ चंद दिन के लिए तशरीफ ले गए। जब वहां पहुंचे और वहां के लोगों को खबर हुई कि इमाम हसन मुजतबा तशरीफ ला रहे हैं तो वहां मूसल के अंदर एक शख्स रहता था जिसके दिल में अहले बैत की बड़ी दुश्मनी थी। हालांकि वो अंधा था और उसके दिल में अहले बैत के अतहार की दुश्मनी थी। इमाम हसन पाक की आमद की खबर सुनकर उसने क्या किया, एक जो है उसने असा तैयार किया और असा के नीचे के हिस्से में उसने लोहे की एक मेक लगाई, खूंटी लगाई जो नुकीली होती है और उसको उसने जहर में बुझाया और जहर में बुझा करके उस अंधे ने यह कोशिश की कि किसी तरह मैं हसन पाक को शहीद करने में कामयाब हो जाऊं। और जिस मस्जिद के अंदर आप मुसल में नमाज अदा करने के लिए तशरीफ लाते थे ये वहां आकर के बैठ जाता अगली सफों में और आप जब दरसे कुरान देते या वाज़ो नसीहत फरमाते तो वो बहुत रोता था आगे बैठ करके। फिर उसके बाद बहुत मौके की तलाश में रहता लेकिन उसको मौका नहीं मिलता। एक मरतबा नमाज ज़ुहर के बाद आपने वाज़ो नसीहत फरमाई और उसके बाद अपने मानने वाले की दुकान पर आप मौजूद थे और लोगों से कुछ गुफ्तगू कर रहे थे। ये आया और आने के बाद अल्लाहु अकबर इमाम पाक की गुफ्तगू का अंदाजा सुन करके, इसलिए कि जो अंधे होते हैं जो नाबीना होते हैं उन लोगों को कुछ ज़ियानत ज्यादा होती है क्योंकि अल्लाह की ये सुन्नत है, अल्लाह कोई चीज देता है तो किसी चीज में इजाफा कर देता है। तो जो नाबीना लोग होते हैं वो आवाज जिधर से आती है
समझ जाते हैं कि बोलने वाला कहाँ खड़ा है और वो खड़ा या बैठा हुआ है, इसका अंदाजा भी उनको हो जाता है। तो उस अंधेरी आवाज का अंदाजा लगाकर इमाम हसन पाक के पैर को अपने पैर से टोया और टोने के बाद वो असा उसने उठाकर ऐसे जोर से रखा तजाउल आरिफाना से, यानी कि जान बूझ कर लेकिन अनजान बन गया, और उसने पैर पर ऐसा रखा और रख करके जोर से दबा दिया। इमाम हसन पाक की चीख निकली और चीख निकलने के बाद लोगों ने कहा क्या हुआ, तो कहा के गलती से असा पैर पर आ गया, खून की फुहारे निकलने लगी। अल्लाह हो पर लोग जो है वो दौड़े कि उसको मारे। इमाम हसन पाक का इल्म था, इरशाद फरमाया इसको छोड़ दो। और इमाम हसन पाक के मौला अली के साहबजादे थे, गौस पाक के जद्दे करीम थे। अल्लाह हो पर जिसकी निगाह गौसुल आजम की निगाह ये है कि फरमाते हैं नजर तो इला बिला दिल्लाही जमा तखरदति लहु मिन मिसाली। अल्लाह हो पर फरमाते हैं अल्लाह के शेरों को मैं ऐसे देखता हूं जैसे तुम हथेली पर राई का दाना देखते हो। तो जिसकी औलाद की निगाहों की शान ये है, उस इमाम हसन की निगाहों की शान का आलम क्या होगा। लोग कहते हैं इमाम हसन पाक की फजीलत पढ़ो, इमाम हसन की मनकबत पढ़ो, इमाम हसन की शान बयान करो। सुन्नी लोग इमाम हसन की शान में ज्यादा बोल नहीं पाते। मैं कहता हूं शान हसन इतनी है कि किताबें खत्म हो जाएगी, जिंदगियां खत्म हो जाएगी, अल्फाज खत्म हो जाएंगे, लेकिन फजीलत हसन खत्म नहीं हो सकती। इसलिए कि उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि मैं हसन पाक की फजीलत कैसे बयान करूं। एक बेटे का नाम अब्दुल कादिर जिलानी है और दूसरे बेटे का नाम इमाम महदी है, जिसके अब्दुल कादिर के सामने सारे औलिया गर्दन खम करते हैं। वो हसन की औलाद में है और करीब है कयामत ईसा अलैहि सलाम जिसकी इब्तिदा में नमाज अदा करेंगे, वो महदी भी हसन मुस्तफा की औलाद। पर मैं ये जैसे दुनिया में अंधा है ये आखिरत में भी अंधा है। आप जानते थे उसकी नियत क्या है, लेकिन अल्लाह के फैसले के आगे सरे तस्लीम खम था। अल्लाह रब्बुल इज्जत के फैसले के आगे सरे तस्लीम खम था। आपने तो मैं छोड़ दे इसको, ये दुनिया में भी लोगों की नजरें नहीं गई वहां तक। लोगों ने समझा कि शायद हसन पाक ने गुस्से से कहा, लेकिन बहरहाल लोग तो उससे ज्यादा गुस्से में थे, लेकिन इमाम हसन पाक ने उसकी नियत को जाना। फरमाए जैसे दुनिया में अंधा है ये आखिरत में भी अंधा रहेगा। अरे शाह फरमाया छोड़ दे इसको, वो चला गया और फिर वो गायब हो गया, बहुत दिन तक नजर नहीं आया। फिर हकीम को तबीब को बुलाया गया, जैसे ही वो तबीब ने देखा जख्म तो रोने लगा, वो चिल्लाने लगा। फरमाया कि वो गलती से असा नहीं पड़ा बल्कि उस असा के अंदर तो जहर बुझा हुआ था, ये खून के अंदर मिल गया है। लेकिन उसने ऐसी कोशिशें की कि चंद दिनों के बाद इमाम हसन की तबीयत ठीक हो गई। इमाम हसन पाक ने हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से फरमाया, इब्ने अब्बास हम तो यहाँ अमन अमान के लिए आए थे, लेकिन यहाँ भी लोगों ने हमें चैन से रहने नहीं दिया। आप उससे गौर करें, बहुत इबरत की बात यह है कि जिनके नबी की औलाद होने में कोई शक नहीं, लोगों ने उन लोगों को इतना सताया। आप जरा गौर तो कर सकते हैं, अंदाजा तो कर सकते हैं, जिनका फातिमा तो ज़हरा की औलाद होने में कोई शक नहीं, उन लोगों को लोगों ने इतना सताया। तो अगर हमें कोई लोग थोड़ा सा सता दे, कभी पड़ोसी सता ले, कभी कोई डॉक्टर सता ले, कभी कोई ताजी सता ले, तो हम परेशान हो जाते हैं और आपा खो बैठते हैं। हालांकि जिंदगी के दो पहिए हैं, एक सब्र है और एक शुक्र है। जिसकी जिंदगी में सब्र और शुक्र के दोनों पहिए हैं और जिसकी जिंदगी की गाड़ी दो पहियों में चलती है, एक सब्र और शुक्र के पहिए पर, वो बंदा कभी नाकाम नहीं होता। आज मुसलमानों की जिंदगी में सब्र भी नहीं है और शुक्र भी नहीं है, छोटी छोटी चीजों पे वाहवेला करते हैं। आज आप देखें सब्र और शुक्र ना होने की वजह है कि हमारे घरों के अंदर रोजाना महाभारत मचा रहता है,
बीवी शौहर से लड़ रही है, शौहर बीवी से लड़ रहा है, बेटा बाप से लड़ रहा है, बाप बेटे से लड़ रहा है। हमारी बेटियां गैरों के साथ क्यों भाग रही है? इसलिए कि हमने बेटियों को सब्र की तलकीन नहीं की। हमने अपनी बेटियों को सब्र की तलकीन नहीं की। क्यों सब्र की तलकीन न करने की वजह से ये दिन देखने में आए? वजह ये है कि भागने की वजह चंद होती है। एक तो ये शादी देर से हो रही है, सब्र नहीं वजह बनी भागने की, सब्र नहीं था, शादी ताकीद से हो रही है। और शादी की ताकीद की वजह क्या? आज YouTube पर कुछ लोग बहुत बड़े बड़े बैठ करके भौंकते हैं कि मुसलमानों की बेटी, मुसलमान कह रहे हैं मुसलमानों की बेटियां गैरों के साथ भाग रही है। मैं कहता हूं अगर हजारों में एक भागी तो सारी बेटियों पे सवालिया निशान क्यों खड़ा करते हो? सारी बेटियों पे सवालिया निशान क्यों खड़ा करते हो? हजारों में एक भागी, और वो भी वो भागी जिसको दीन पता ना था। अगर उसको दीन पता होता तो वो कभी किसी गैर के साथ ना भागती। अल्लाह की इज्जत और जलाल की कसम, मुसलमानों की बेटियां जितनी पारसा है आज किसी कौम में इतनी पारसा बेटियां मौजूद नहीं है। अगर हमारी बेटियां पारसा ना होती तो कौम को ऐसे इमाम ना मिलते, कौम को ऐसे अल्लाह वाले बंदसीधा बंदे ना मिलते। आज भी हमारी बेटियों में पारसाई मौजूद है, अल्हम्दुलिल्लाह। आज भी ये बात कही जा सकती है कि मुसलमानों के यहाँ आज भी ऐसी बेटियां परवरिश पाती है कि जिनके चेहरों को सारी जिंदगी कभी उनका देवर नहीं देख पाता। लेकिन बस ये हर एक को चुनके यूट्यूब पर आना है, हर एक को फेसबुक पर अपना चेहरा दिखाना है। इसलिए कोई भी उन्मान लेकर गैर दानिशमंदाना तौर पर लोग आकर के भौंकने लगते हैं। याद रखें, मैं हर अदीब और खतीब और मुहर्रिर से ये गुजारिश बड़े अदब के साथ कहना चाहता हूँ कि ये बात कोई ना कहे कि मुसलमानों की बेटियां भाग रही है। मैं उस बेटी को किस मुंह से कामिल मुसलमान कहूं जिसे कलमा पढ़ना नहीं आता, जिसे कलमे का तर्जुमा करना नहीं आता। खुदा की इज्जत की कसम, कामिल मोमिन बेटियां हमारी वो है जो सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा की कमीज है, और फातिमतुज़्ज़हरा का किरदार उनको पता है, और उन्होंने किरदार फातिमा को आइडियल बना रखा है। और बीबी ज़हरा की शान ये है, जिसका चेहरा देखा मोहम्मद ने उस निजाए नज़ाहत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह, मिट्टी को कभी चांद और सूरज ने नहीं देखा, वो सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा की ज़ात, वो बीबी ज़हरा की ज़ात है। लेकिन आज लोग इसको इश्यू बना रहे, कौम की बेटियों को मशकूक कर रहे। हमारी बेटियां गैरों के साथ नहीं भागती, और हजारों में एक भागती है तो उसको दीन पता नहीं। वरना लाओ जो भाग गई उनको लाओ बिठाओ, उन्हें गुस्ल नहीं पता, उन्हें नमाज नहीं पता, उन्हें कलमा नहीं पता, कलमे का तर्जुमा नहीं पता। इसलिए कि उनके माँ बाप ने उन पर खुद जुल्म किया। जब बेटी को बाजू में बिठा करके जिना के मनाजिर देखे तो बेटियां भागेगी नहीं तो क्या हो? अगर हम अपनी बेटियों को सब्र सिखाएं, अल्लाह न करे ताखीर से शादी होगी तो क्या बिगड़ेगा? ताखीर से बेटी की शादी होना कोई ऐब नहीं है। इसलिए कि गौसे पाक की अम्मी जान की शादी 40 साल की उम्र के बाद हुई है, लेकिन खुदा की कसम उनके वालिद बुजुर्गवार ऐसा दामाद ढूंढ रहे थे, और गौसे पाक की अम्मी के लिए ऐसा शौहर ढूंढ रहे थे कि जैसी मेरी बेटी है वैसा उसका शौहर भी होना चाहिए। लेकिन 40 साल से ज्यादा उम्र हुई, बाज लोग तो 60 साल कहते हैं, लेकिन उस उम्र में भी उस बेटी की शान ये थी कि कभी चौखट उंगाल करके वो आंगन में नहीं गई, कभी उसने अपनी जुबान से झूठ नहीं बोला, कभी अपनी कान से किसी की हिम्मत नहीं सुनी। इसीलिए तो गौसे पाक के नाना ने गौसे पाक के वालिद से कहा था कि मेरी बेटी अंधी है, लंगड़ी है, लूली है, गूंगी है, क्या उससे शादी करोगे? आजकल का कोई लड़का होता तो कहता कि छोड़ यार, जिंदगी की मुसीबत कौन मोल लेगा। लेकिन एक सांप, एक सेब जिसे आप एप्पल कहते हैं, इजाजत के बगैर खाया था, कहा जिंदगी भर मुसीबत उठा लूंगा उस लंगड़ी लूली को निभा कर, लेकिन जो सेब खाया है उससे मुझे माफी तो मिल जाएगी, कयामत में मेरी पूछ तो नहीं होगी। चले ठीक है, जिंदगी की मुसीबत उठा लेंगे। देखो वालिद ऐसा होता है और वालिदा ऐसी होती है। अल्लाह हू अकबर,
संते गोस्पा के अब्बा जान ने सोचा कि चले सेब की माफी तो हो जाएगी। कई दिन की फाके के बाद सेब बगैर इजाजत खाया था, आज तो बगैर इजाजत क्या क्या हड़प कर जाते हैं, और फिर सोचते हमारे घरों में नेक औलाद क्यों पैदा नहीं होती। उन्होंने कहा मुझे मंजूर है, लेकिन अल्लाह अकबर जब निकाह हो गया और निकाह होने के बाद उजरे में पहुंचे तो देखा कि जैसे उजरे में चांद उतर आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब भी यहाँ कोई आजकल का लड़का होता तो सोचता छोड़ा अच्छा हुआ कि उनको धोखा हो गया, हमारा तो काम बन गया, कोई ऐसा सोच सकता था। लेकिन वो कितने नेक लोग थे, उन्हें जिस्मों का मफाद मंजूर न था, उनके रूहों की तकहीर मंजूर थी, सुभान अल्लाह, रूहों की पाकीज़गी मंजूर थी। अल्लाह अकबर फौरन उजरे से बाहर आ गए और कहा कि शायद धोखा हुआ है, नमाज में मसरूफ हो गए, रात का वक्त तक जाग नहीं सकते थे। सुबह हुई तो गौसे पाक की नाना ने कहा तेरा चेहरा बताता है, रात की खबर देता है, बोल क्या बात है, मेरी बेटी के करीब क्यों नहीं गया। कहा हजरत आपने तो कहा था कि वो लंगड़ी है, लूली है, अंधी है, गूंगी है, लेकिन वहां तो चांद का टुकड़ा है, ऐसा लगा कि कहीं धोखा ना हो गया हो, इसलिए मैं करीब नहीं गया। फरमाया कि जो काम मैंने सच कहा, तूने जो देखा वो भी सच देखा, बात इतनी है मैंने गूंगी जरूर कहा, गूंगी इसलिए कहा कि उसने अपनी जबान से कभी झूठ नहीं बोला, सुभान अल्लाह, मैंने बैरी इसलिए कहा कि उसने अपनी कान से कभी हिम्मत किया, अल्लाह ने जिन चीजों को मना किया वो नहीं सुना, लंगड़ी इसलिए कहा कि मेरी बेटी घर छोड़ के आंगन में कभी नहीं गई, लूली इसलिए कहा कि उसके हाथ को कभी किसी गैर महरम ने नहीं छुआ, या हाथ से उसने कभी कोई हराम काम नहीं किया। अल्लाह अकबर, तो आसमान के वाले सजदे शुक्र में गिर गए, अल्लाह जैसा मैं था वैसे तूने अता फरमाया, सुभान अल्लाह। बात ये कानून खुदा है, जैसे तुम रहोगे बीवी वैसे ही मिलेगी, जब तुम भगोड़े हो तो भगोड़े बीवी ही मिलेगी, तुम जानी हो तो जानी बीवी ही मिलेगी। मैं बात सच्ची सच्ची कह रहा हूँ, मेरी बात पर आप गलत रंग नहीं देना। कुरान कहता है हमने तैयबों के लिए तैयबों का इंतखाब किया है और नजसों के लिए नजसों का इंतखाब किया है, इसलिए मौलाए कायनात फरमाते रहे पाक दामन रहो तो तुम्हारी बीवियां भी पाक दामन रहेंगी, और अगर गलती हो गई है सुनने के बाद सच्ची तौबा कर लो तो तुम्हारी बीवियां भी पाक दामन रहेगी, वरना अगर गंदगी में डूबे रहे तो फिर याद रखना अगर तुम किसी की थाली को झूठा करोगे तो तुम्हें भी झूठी थाली में खाना नसीब होगा। इसको हया के पर्दे में अच्छी तरह से कहना चाहता हूँ, किसी के घर में अपने शीशों के घरों में बैठकर मिट्टी के घरों में पत्थर मत मारा करो, वरना तुम्हारे शीशे के घर पहले टूटेंगे। आजकल के नौजवान छोकरे ये सोचते हैं कि मेरी बीवी बहुत पाक दामन और पारसा होना चाहिए और मैं गंदगी में मुंह डुबोता रहूं, मैं गलासत में मुंह डालता रहूं, फिर भी मेरी बीवी बड़ी नेक हो, ऐसा कभी नहीं हो सकता। मैं अक्सर अपने नौजवानों से बात कहता हूं, अल्लाह के हबीब ने फरमाया कमा तदीन तुदान, जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसा करोगे वैसा पाओगे, खुद गंदगी में मुंह ना डालो ताकि तुम्हें पाक बीवी मिले, और कोई गंदगी में मुंह डालता है तो उसकी मदद भी मत करो वरना तुम्हारे घर में आग लगेगी। कुरान कहता है कि बुराई में और बेहयाई में दूसरे की मदद मत करो। अल्लाह इरशाद फरमाता है तकवे और परहेजगारी में दूसरे की मदद करो, ताअवनु अलल बिर्र वत्तक्वा वला ताअवनु अलल इस्मि वल उदवान, नेकी परहेजगारी में एक दूसरे की मदद करो, बुराई में मदद नहीं करना। आजकल कुछ नौजवान लड़के तू मेरी मदद कर मैं तेरी मदद करूं, ये कितना चल पड़ा है, याद रखना ये कितना बड़ा खतरनाक है। यहाँ पे मुझे एक बात याद आती, फिर मैं अपने उनवान पे चलना चाहता हूँ, सिर्फ थोड़ी सी बात अर्ज करता हूँ। आज अगर हमारे जवान पाक दामन हो जाए तो वो बहन को भी गलत रास्ते से रोक सकते हैं, लेकिन जब भाई खुद गंदगी में डूबे तो बहन को गलत रास्ते से कैसे रोकेंगे। और बात इतनी है कि तुम किसी की बहन पे गलत नजर उठाओगे तो तुम्हारी बहन पर भी गलत नजर उठाई जाएगी, इसलिए बहुत मोहतान रहो, बहुत पाक दामन रहो, बहुत एहतियात से जिंदगी गुजारो, और मालूम पड़ने के बाद सच्ची तौबा कर लो तो अल्लाह तुम्हारे घरों की हिफाजत करेगा, तुम्हारे घर महफूज रहेंगे। वह एक मरतबा ऐसा कि एक जवान दूसरे जवान के पास आया, दोनों की बड़ी गहरी दोस्ती थी, बड़ी गहरी दोस्ती, बहुत गहरी दोस्ती। एक जवान ने कहा यार एक काम कर, जो अपनी मस्जिद का इमाम है ना उसकी बीवी से मेरे कुछ ताल्लुकात हो गए नाजायज, तो तू मेरा दोस्त है क्या, तू मेरी मदद नहीं करेगा, एक काम कर मेरी मदद कर। उसने कहा बोल क्या मदद कर। तो कहा मदद ये कर कि इमाम साहब जब नमाज पढ़ाने जाते हैं मस्जिद में तो कुछ देर तक कि उनको मसले मसाइल को उलझा लिया कर ताकि वो तुझ में अटके रहे, मैं उनके घर जाकर के जो चाहूं कर सकूं। सच्चा दोस्त होता तो क्या कहता, जालिम
امام کی بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات, امام کی عظمت سے کھلوان, استغفراللہ, توبہ کر, ایسے کام مت کر. بولو ٹوکتا کہ نہیں ٹوکتا؟ اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں سچے دوستوں کی پہچان یہ ہے کہ جب تو غلطی کرے تو وہ تیری اصلاح کرے. اور سچا دوست یہ کیا گندگی نے دوسرے کی مدد, اس نے کہا بھائی وہ دوست ہی کیا جو دوستوں کے کام لائے, ٹھیک ہے میں جا کے اسے وہاں کو اتنا اٹکاؤں گا, مسئلے مسائل میں الجھاؤں گا, اتنی بحث اس سے کروں گا کہ وہ دیر تک کے گھر ہی نہ سکے تاکہ تیرے جی میں جو آئے تو کر سکے. پھر کیا تھا, اب روزانہ کا اس بدبخت کا معمول بن گیا, نماز کے لیے جاتا, دیر تک امام کو پکڑ کر کے بحث مباحثے کرتا, یہ مسئلہ کیسا اور وہ مسئلہ کیسا, کئی دن تک کے یہ معاملہ چلتا رہا. ایک دن اس کے دل نے, اس کے ضمیر نے اس کو کچوکے لگائے, اس نے کہا بدبخت اپنی مسجد کے امام کا تو وفادار نہ ہوا, تیری وجہ سے اس کے گھر کے کھیل, اس کے گھر کا کھلوار ہوتا رہا, اس کی عظمت سے کھلوار ہوتا رہا, چل آ آج توبہ کر اور اپنی غلطی کا اعتراف کر, اپنے امام سے معافی مانگ. وہ گیا اور جانے کے بعد کہا امام صاحب آج مجھے میری غلطی کا احساس ہوا ہے, آج میں آپ سے معافی طلب کرتا ہوں, آپ مجھے معاف کر دیں, میں نے آپ کے ساتھ بہت بڑا جو ہے چاہے وہ آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچائی ہے. امام صاحب نے مسکرا کے کہا کیا بات ہے؟ کہا امام صاحب دراصل میرے دوست نے جو ہے وہ مجھے آپ کے پیچھے لگایا تھا اور میں کوئی نمازی نہیں اور مجھے مسئلے مسائل سے کوئی دلچسپی نہیں, لیکن اپنے دوست کی محبت میں آتا رہا, مسئلے مسائل پوچھتا رہا. امام صاحب دراصل بات یہ ہے کہ میرے دوست کے آپ کی بیوی سے ناجائز تعلقات پیدا ہو گئے اور وہ مجھے آپ کو اٹکانے کے لیے بھیجتا تھا کہ میں آپ کو الجھائے رہوں اور میں الجھایا رہتا تھا, اس لیے امام صاحب معاف کرنا, وہ آپ کے گھر جا کے پتا نہیں آپ کی بیوی کے ساتھ کیا سلوک کرتا تھا, لیکن مجھے معاف کر دیجئے. امام یہ سن کر غصے میں آنے کی بجائے مسکرانے لگے. امام صاحب مسکرائے تو اس کو حیرت ہوئی, یار اتنا بڑا حادثہ میں ان کے سامنے بیان کر رہا ہوں, غیرت مند آدمی کو تو یہی کش کھا کے گر کے مر جانا چاہیے, اور یہ امام مسکرا رہا ہے. اور میں اس نے کہا حضرت حیرت کی بات ہے آپ اتنا بڑا حادثہ سن کے مسکرا رہے ہیں؟ تو امام نے فوراً کہا بھیا اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ میری تو کوئی بیوی نہیں ہے, میری تو شادی نہیں ہوئی ہے, جب میری شادی نہیں ہوئی تو وہ میری کس بیوی سے افیئر کر بیٹھا اور کس سے ناجائز تعلقات کر بیٹھا, اور وہ میری کون سی بیوی کے پاس جاتا ہے تیرا دوست, تو پورے محلے میں تحقیق کر لے میری شادی ابھی تک نہیں ہوئی ہے, میں کنوارا ہوں, میرے گھر میں یا تو میری بوڑھی ماں ہے جس کے بال بھی سفید ہو چکے ہیں, جس کی ہڈی کو چمڑا لگ چکا ہے, جس کا پورا بدن جھلی پڑ چکا ہے, اور میرا ایک بڈھا باپ ہے جو گھر سے باہر ہی نہیں نکلتا بیماری کی وجہ سے, تو میری ماں بوڑھی اور میرا باپ دونوں گھر میں رہتے ہیں اور میرے گھر میں تیسرا کوئی ہے ہی نہیں. تب اس کے بعد اس کے پیروں سے زمین نکل گئی کہ یا اللہ جب امام کی شادی نہیں ہوئی تو یہ جاتا کس کے گھر تھا, لیکن اللہ اللہ ہنسنے کی بات نہیں عبرت کی بات ہے, جب اس نے تحقیق کی تو پتا چلا امام کی تو کوئی بیوی نہیں تھی, تو یہ اس کو مسجد بھیج کر کے اس کے گھر جاتا تھا, اس کی بیوی کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کیے, تب پتا چلا دوسرے کے گھر کے جب کوئی جلانے والے کا گھر کھل جل گیا, دوسرے کے لیے گڑھا کھودنے والا خود گڑھے میں گر گیا. اس لیے یاد رکھنا مسلمانوں, میری قوم کے جوانوں, آج نفسانیت کا دور دورہ ہے, نفس پرستی کا دور دورہ ہے, قوم کی بیٹیوں کو صبر کی تلقین دو, اپنے اندر بھی صبر پیدا کرو تاکہ ہماری بیٹی کسی گفٹ کی لالچ میں کسی کا ہاتھ نہ پکڑے, ہماری بیٹیاں بائک پر گھومنے کے لالچ میں کسی کا ہاتھ نہ پکڑے. صبر شکر یہ دو پہیے زندگی کے کامیابی کے, اس کو زندگی میں اختیار کیا جائے, اپنی بیٹیوں کو اس کی تلقین کی جائے. اللہ اکبر. تو میں عرض یہ کرنے چلا تھا کہ امام حسن مجتبا علی جدی وار السلام نے عبداللہ ابن عباس سے کہا کہ یہاں تم امن و امان کے لیے آئے تھے لیکن یہاں بھی قتل کی سازش ہوئی, واپس مدینہ منورہ چلتے ہیں, واپس مدینہ طیبہ آئے تو اب کی مرتبہ حال یہ ہو گیا, توجہ کرے, اب کی بار حال یہ ہو گیا, زہر دینے والے نے شہد میں دیا ناکام ہوا, کھجور میں دیا ناکام ہوا, آخری میں یہ ہوا کہ امام حسن پاک کے مشکیزے میں ہیرا پیس کر ڈال دیا, امام حسن پاک کے مشکیزے میں ہیرا پیس کر ڈال دیا. دانشوروں سے صرف میرا اتنا سوال ہے, مدینہ منورہ کے لوگ تین تین دن فاقہ کرتے تھے, جن لوگوں کو خود کھانے کے لیے پیسے نہ ہو آخر وہ ہیرا پلانے کے لیے لوگوں سے پیسے کہاں سے لائیں گے؟ اس کا مطلب یہ کام کسی غریب کا نہیں تھا, یہ بہت سوچنے کی بات ہے, ہیرا پلانے والا واقعہ کسی غریب کا نہیں تھا, یہ رعایا کا کام نہیں تھا,
क्योंकि रियाया को तो 3 दिन तक खाने को रोटी नसीब नहीं होती। जिनको खुद खाने को रोटी ना हो दूसरों को हीरा क्या पिलाएंगे। हीरे का जहर कोई अमीर ही दे सकता है, कोई मालदार ही दे सकता था, कोई दौलतमंद ही दे सकता था। अल्लाह रहम व करम फरमाए। इसीलिए हमारे बुजुर्गों ने कहा है कि यजीद सिर्फ कातिल हुसैन नहीं है बल्कि वह इमाम हसन मुजतबा का भी कातिल है। अल्लाह हु अकबर। आप गौर फरमाएं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, हीरा मशकीज़े के अंदर डाला गया। और हीरा समझते हैं, बहुत सारे जवानों को नहीं पता होगा, कांच पर अगर हीरे को यूं फेरा जाए ना, ऐसे कांच दो टुकड़े हो जाए। जो कांच को काटने की सलाहियत रखता है उसे हीरा कहते हैं। हीरे की बात ही है। अल्लाह हु अकबर। वो अलमास पीस करके मशकीजे में डाल दिया गया। इमाम हसन पाक सफर से आए हुए थे, आने के बाद कुछ दिन ही गुजरे थे। आपने रात के आखिरी पहर में या सुबह के करीब अपनी बहन सैयदा जैनब को आवाज दी। कहने लगे, बहन जैनब, मैंने अभी अभी ख्वाब देखा है कि अम्मी जान सैयदा फातिमा भी है, बाबा जान मौला अली भी है और रसूलुल्लाह नाना जान भी है। तीनों आपस में कह रहे हैं कि हसन को दुश्मनों से बहुत जल्दी निजात मिलने वाली है। मेरी बहन, मैंने नाना जान से कहा, नाना जान बात कह तो कहा, बेटा बहुत जल्दी आकर के मिलने वाले हो, बहुत जल्दी मिलोगे आकर के। ये गुफ्तगू हो ही रही थी कि इमाम हसन पाक ने अपनी बहन से कहा, एक काम करो, मैं वुजू कर लेता हूँ और मुझे कुछ थोड़ा सा पानी पिला दो ताकि मैं 2 रकअत नमाज अदा कर लूं, क्योंकि ख्वाब ही ऐसा देखा है, ऐसा लगता है कि दुनिया से जल्दी से जाना है। उधर बहन वुजू के पानी के लिए गई, इधर इमाम हसन ने मशकीजा लिया और पानी पिया। पानी पिया तो वो मशकीजे के अंदर जो हीरे की कनी थी वो हलक के अंदर गई, और हलक में गई तो हलक को काटते हुए सीने को काटने लगी, अंदर आते कटने लगी। लिखने वालों ने लिखा है इमाम हसन पाक के जिगर के 72 टुकड़े हुए। बाद में लिखा कि 100 टुकड़े हुए। बाद मुअर्रकीन ने लिखा इमाम हसन मुजतबा 40 दिन तक के उल्टी करते रहे और उल्टी में आपकी आंतें कट कट के बाहर निकलती रही। अल्लाह हु अकबर। आप अंदाजा फरमाएं, थोड़ा सा सिर्फ गौर करें आप, ये मजलूम है, ये सैयद शोहदा है। इमाम हसन पाक अगर दही खा लो या दूध पी लो और उसकी उल्टी हो तो आंखें तनने लगती है, हलक टाइट हो जाता है और सीना दर्द करने लगता है। अगर दही और दूध की उल्टी इंसान को हो तो इतनी तकलीफ होती है, जिसकी आंतें कट कट के बाहर निकलती है उसकी तकलीफ का आलम था। इमाम हसन पाक 40 दिन तक उल्टी करते रहे, 40 दिन और आंतें कट कट के बाहर निकलती रही। इमाम हसन पाक से पूछा जाता, आपको किसने जहर दिया, आपको जहर किसने दिया। मैं अपनी बात खत्म कर रहा हूँ शहादत पढ़कर। आपको जहर किसने दिया, इमाम हसन पाक से पूछा जाता, आपको जहर किसने दिया। फरमाते हैं अल्लाह बेहतर बदला लेने वाला है, जिस पर मुझे शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतर बदला लेने वाला है। और शक की बुनियाद पर अगर मैं बता दूं नाम तो फिर मुझे लगता है कि कहीं शक की वजह से गलती से कोई और कत्ल ना हो जाए। इमाम ने सब्र फरमाया और उसके बाद 40 दिन इसी हालत में गुजरे। और इमाम आली मकाम इमाम हसन मुजतबा अला जद्दी वाले सलाम ने जब 28वीं सफर आई तो सुबह के वक्त अपने भाई से इमाम हुसैन से कहा कि देखो मेरा चेहरा कैसा है। बता के भाई जान, आपका चेहरा उल्टी करते करते कह करते करते हरा हो गया है, ऊदापन आ गया, इसमें सब्जी आ गई है। हजरत इमाम हसन ने फरमाया, याद करो हदीसे मेराज को, हदीसे मेराज की आज तकबीर हो गई। लोगों ने पूछा हदीसे मेराज क्या है, तो कहा था कि नाना जहां जब मेराज पर गए तो नाना जहां ने 2 महल देखे, एक सब्ज और सुर्ख, और पूछा कि ये सब्ज सुर्ख महल का मामला क्या है। तो जिब्रील अमीन ने अर्ज किया, रसूल अल्लाह, जो हरा है वो हसन के लिए और जो सुर्ख है वो हुसैन के लिए। तो उस वक्त नाना जहां ने पूछा था ये सब्ज और सुर्ख क्यों है, तो उस वक्त जिब्रील अमीन ने गर्दन झुका ली और जवाब न दिया, क्योंकि जानते थे जवाब सुन करके हुजूर से बर्दाश्त ना हो सकेगा। सरकार ने फरमाया, जिब्रील बताओ क्यों चुप हो गए। तो जिब्रील ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, बड़े को जहर दे के शहीद किया जाएगा और चेहरा हरा हो जाएगा, और छोटे को करबला में ले जाकर के शहीद किया जाएगा और सुर्ख हो जाएगा चेहरा खून की वजह से। तो इमाम हसन पाक ने फरमाया, देखो
آج لانا جان کی حدیث جبریل حدیث معراج جو ہے لوگوں نے اس کا مشاہدہ کر لیا, میرا چہرہ جو ہے وہ حرام ہو گیا. اور اسی حالت میں امام حسن پاک نے جامع شہادت نوش فرمایا. تکلیف اس بات پر ہے جنہوں نے اتنی تکلیفیں دین کے لیے اٹھائی, آج ان کی شہادت کا دن گزر گیا یا شب آ گئی, اب دن آنے والا ہے. لیکن مسلمانوں کے بچوں کو بھی نہیں پتا کہ امام حسین کے بڑے بھائی کی شہادت کی شب آج ہے. ہم بلا چکے ہیں بڑی معذرت کے ساتھ. میں آپ سے معافی مانگتے ہوئے ضرور کہوں گا, غوث پاک کی 11ویں تو یاد ہے, غوث پاک کے دادا کی 28ویں آپ بھول گئے. یقین جانے غوث پاک اس بات کے حقدار ہے کہ ان کی 11ویں منائی جائے. میں انکار نہیں کرتا, واللہ میرے گھر میں اتنے برسوں سے اتنی پشتوں سے 11ویں ہوتی ہے, ہر مہینہ ہوتی ہے. لوگ سال میں کرتے ہیں, ہمارے ہر مہینہ ہوتی ہے بے فضل تعالیٰ. چھٹی بھی ہر مہینہ ہوتی ہے, 11ویں بھی ہر مہینہ ہوتی ہے ہمارے یہاں. لیکن آپ سے یہ ضرور کہنا چاہتا ہوں سنیوں کہ ہم 11ویں مناتے مناتے رہیں گے, لیکن کم از کم سال میں ایک مرتبہ تو امام حسن کا دن مناؤ. کم سے کم سال میں ایک مرتبہ تو امام حسن مصطفیٰ کو یاد کرو, تاکہ تمہارے بچوں کو پتا چلے کہ شان حسن کیا ہے, مولا علی کے لاڈلوں کی شان کیا ہے, جو ہمارے پیروں کے پیر, ہمارے مرشدوں کے مرشد ہیں, ان کے مرتبے کیا ہے. اسی لیے میں نے آج یہ بات چھیڑی تاکہ ہمارے جوانوں کو پتا چلے. اللہ مجھے آپ سب کو توفیق دے. گفتگو کے درمیان اگر کوئی غلطی ہو تو اللہ معاف فرمائے. استغفر اللہ ربی من کل ذنب. باتوں میں